हेलो गाइस, अगर आपके भी बाइसिकल के डिस्क ब्रेक से ऐसा रबिंग रोटर का साउंड आता है तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने बाइसिकल को उल्टा करके चेक करना है आपका रोटर किस साइड से घिस रहा है। इस साइड को बोलते हैं ड्राइविंग हैंड साइड, इस साइड को बोलते हैं नॉन ड्राइविंग हैंड साइड। अगर आपका बाइसिकल का रोटर नॉन ड्राइविंग हैंड साइड से घिस रहा है तो आपको क्या करना है, 5 mm का एलन की ले लेना है और यहाँ पे आप देखोगे तो एक बोल्ट होगा, उसमें आपको एलन की लगा करके कुछ इस तरीके से एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करना है। एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करने से क्या होगा, जो आपका ब्रेक पैड है वो इनवर्ट घिसक जाएगा और आपको फ्रिक्शनलेस रोटर दे देगा। और अगर आपका प्रॉब्लम ड्राइविंग एंड साइड के ब्रेक पैड घिसने से हो रहा है तो आपको क्या करना है, ये जो 2 बोल्ट है, ये 2 बोल्ट को आपको लूज़ कर लेना है और लूज़ करके इस कैलिपर को लेफ़्ट राइट एडजस्ट करके डिस्क ब्रेक को सेंटर अलाइन कर लेना है। उसके बाद आपको इस दोनों बोल्ट को टाइट कर देना है। उससे भी क्या होगा, आपका जो रोटर है वो पैड में घिसेगा नहीं और आपका व्हील ईजिली मूव करेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए थैंक यू।